हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग में सिद्धू बजीज में आपका स्वागत है। आपको मेरी सेटअप बजीज दिखा रहा हूँ। तो मेरे पास कॉलोनी तो नहीं है, लेकिन सेटअप ज़रूर अच्छा लगाया है हमने। देख रहे हो, लगभग मेरे पास मतलब में 18 पीस है अभी। देख रहे हो कितने क्वालिटी में कलर है सब। दोस्तों, ऐसे भी आप भी सेटअप बनाना चाहते हो तो सिद्धू बजीज को आप ज़रूर हमारे चैनल को में वीडियो देख रहे हो। ये हमारे पास एक नंग पटकाटल है अल्बिनो। और अभी हमारी बजीज ने अंडे जो रखे थे एक में से बच्चे आ चुका है। देख रहे हो, दो है दो। दोस्तों, आप भी ऐसे बड़ा सेटअप बनाना चाहते हो तो हमारी तरह जो हम उनको ड्राई फ्रूट जो दे रहे हैं बच्चों के आने के बाद क्या खिलाना चाहिए, इस वीडियो में आपको मैं बता रहा हूँ। जब बच्चे आए तब उसको हेल्दी खाना दे, जैसे कि मेथी है, धनिया है, ये सब दिया करें। ऐसा नहीं कि अपनों ने उसका खाना अकेला ही देना है, उससे हेल्दी नहीं रहते। और दाना और मेथी देंगे तो उनके शरीर में गर्मावा भी मिलेगा उनको, और बच्चे भी हेल्दी हो गए, तंदुरुस्ती। देखो अभी जो बच्चे दिखाए उसी फीमेल के ये सब बच्चे हैं। अगले जब इंडे दिए थे तब उस बजीज ने 5 बच्चे को उछेरा है। कैसे हेल्दी है, हमने उसको भी धनिया दिया था दोस्तों। और ये थोड़ा वो उसके इस कॉकटेल ने निकाल दिया, इसलिए वो ऐसा हो चुका है दोस्तों। आप सोच रहे होगे तो बजरीज तो दिख नहीं रही है, लेकिन हमने दूसरा एक सेटअप है उसमें भी है, और उसमें भी अभी एग दिया है 5। वो भी अब 11 दिन हो चुके हैं उसको। वो भी 6 दिन के अंदर बच्चा निकाल देगी। और अंदर जो अंदर 2-3 अंडे है बाकी के, वो भी कल एक निकाल देगी। वो सभी अंडे फोड़ती है ये मेरी बजीज। बहुत ही अच्छा उसका रिजल्ट है दोस्तों। चलो, अपनी वीडियो यहाँ पे समाप्त हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों।